नमस्कार साथियों, जय बिहार। स्वागत है आपका अपना यूट्यूब चैनल जॉब जाऊँ जीतू में। वो आवाज़ जो आपकी बात को सरकार के गलियारों तक पहुंचाती है। आज हम लेकर आए हैं एक ऐसी रिपोर्ट जो सिर्फ खबर नहीं बल्कि संघर्ष, आंसू, उम्मीद और जीत की कहानी है। अगर आप भी लोग स्वच्छता पर्यवेक्षक, स्वच्छता कर्मी, संविदा कर्मी, आशा दीदी, आंगनबाड़ी सेविका, सहायिका, जीविका दीदी, रसोईया, एएनएम या किसी भी संविदा कर्मचारी वर्ग से आते हैं तो वीडियो को अंत तक देखिएगा। सारी जानकारी आपको डिटेल से बताया जाएगा, जो कि बिहार विधानसभा से बहुत बड़ी घोषणा की गई है। सारा जानकारी, सारा इन्फॉर्मेशन आपको डिटेल से दिया जाएगा। बस वीडियो को सावधानीपूर्वक देखना है। वीडियो पसंद आएंगे तो वीडियो को लाइक करना है और वीडियो को शेयर करना है। चैनल पहली बार जुड़े हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना है। तो क्या है खबर, क्या अपडेट, सारी इन्फॉर्मेशन मैं आपको यहाँ पे देने वाले हैं। तो यहाँ पर देखिएगा लिख कर आ रही जानकारी की बिहार विधानसभा मानसून सत्र में जो कुछ हुआ वो शायद इतिहास बन गया। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार और उप मुख्यमंत्री विजय कुमार सिंह ने आज सदन में संविदा और दैनिक वेतनभोगी कर्मचारी को लेकर बड़ा ऐलान किया है। मुद्दा था कि मानदेय वृद्धि, नियमितीकरण, सेवा सुरक्षा, काम के घंटे और महिला कर्मचारियों को सामाजिक सुरक्षा। विपक्ष के सवालों के बीच सरकार ने स्पष्ट किया कि अब इंतजार नहीं, एक कर्मी की समस्या का हल निकाला जाएगा। लोहिया स्वच्छता संघर्ष की कहानी समाधान हो चुका है, जो कि लोहिया स्वच्छता पर्यवेक्षक, स्वच्छता कर्मी की जिनकी मेहनत से गांव-गांव की स्वच्छता बनी है, उन्हें मात्र 6,000 से लेकर 3,500 से लेकर 7,000 तक के आप लोग को मानदेय दिया जाता है, जो बहुत कम ही मानदेय इन लोगों का दिया जा रहा है। उसके आगे बताया गया है कि बिहार विधानसभा में प्रस्ताव आया है कि नया मानदेय में सबको 30% की वृद्धि होगी। अगर आप लोग स्वच्छता परीक्षक, स्वच्छता कर्मी है, जो आपका मानदेय मिल रहा है उसमें 30% की और वृद्धि कर बढ़ाया जाएगा। जो सेवा स्थायीकरण की प्रक्रिया भी शुरू होगी। प्रशिक्षण और प्रमोशन की व्यवस्था लाई जाएगी। सबसे बड़ी बात यह है कि अस्थायी नियुक्ति के लिए विभागीय प्रक्रिया पर काम हो रहा है। संविदा कर्मी अब ठोस फैसला आ चुका है। संविदा कर्मी यानी वो नियम है जिस पर सरकारी व्यवस्था चलती है। 45 विभाग से ज़्यादा विभागों में काम करने वाले कर्मी को वर्षों से एक ही सवाल कर रहे थे कि हम अस्थायी कब होंगे। तो अब सदन में शिक्षा मंत्री और स्वास्थ्य मंत्री या ग्रामीण विकास विभाग ने कहा कि जो भी संविदा कर्मी 5 साल से ऊपर सेवा कर चुका है उसे प्राथमिकता के आधार पर नियमित किया जाएगा। इसके लिए एक विशेष अस्थायीकरण सेल बनाया जा रहा है। इसके अलावे ईपीएफ, ईएसआई की सुविधा, मातृत्व लाभ, 60 साल तक की सेवा की गारंटी। आशा, ममता दीदी अब सिर्फ वॉलंटियर नहीं है। बिहार विधानसभा में मंत्री ने कहा कि आशा दीदी सिर्फ वॉलंटियर नहीं है, सरकारी व्यवस्था की रीढ़ भी बन चुकी है। नया प्रस्ताव है कि मासिक मानदेय अब 2,000 से बढ़ाकर 4,000, इंसेंटिव के साथ योजना आधारित और स्वास्थ्य बीमा योजना पर पारिवारिक सुरक्षा स्कीम। ममता दीदी जो हर गर्भवती महिलाओं को देखभाल करती, उनके लिए विशेष टास्क फोर्स बनेगा। सिर्फ उन्हें प्रशिक्षित हेल्थ वर्कर की कैटेगरी में डाला जाएगा। आंगनबाड़ी सेविका, सहायिका भोजन को नहीं अब अधिकार मिलेगा। बाल विकास मंत्री ने कहा कि बिहार विधानसभा में कहा कि बिहार के आंगनबाड़ी सेविका, सहायिका अब सिर्फ मिड डे मील नहीं बल्कि वह शिशु और मातृत्व अवकाश की जिम्मेदारी संभाल रही है। सेविकाओं को जो मानदेय मिल रहा था उसे बढ़ाने की भी यहाँ पे योजना बना दी गई है। आप सभी का मानदेय सेविका का 8,500 और सहायिका का 4,500, 3 साल में एक बार प्रमोशन और अस्थायीकरण का मौका दिया जाएगा। रिटायरमेंट के बाद समान निधि योजना और ये सब 2025-26 के बजट में प्रावधान किया जाएगा। जीविका दीदी का आत्मनिर्भरता का अधिकार तक। जीविका समूह को दीदियों ना तो सिर्फ स्वयं सहायता समूह चले बल्कि अपने गांव में महिला सशक्तिकरण का मिसाल बन गए। अब सरकार ने कहा कि सामुदायिक अनुबंध की प्रक्रिया बंद होगी। दीदियों की सरकारी योजना को सीधा भागीदारी मिलेगी। मानदेय 6,000 रुपये प्रति माह मिलेंगे। हर पंचायत में एक अस्थायी दीदी की पद की व्यवस्था। इसके लिए ग्रामीण विकास मंत्रालय और महिला बाल विकास मंत्रालय संयुक्त फ्रेमवर्क बना रहे हैं। रसोईया और स्कूल के मिड डे मील योजना की रीढ़ है, जो कि रसोईया बहनों के लिए भी बिहार विधानसभा में सम्मान मिला है। 1,800 से लेकर बढ़ाकर इसे 3,500 प्रति माह मानदेय देने की बात कही गई है। चूल्हा और लकड़ी की जगह अब इलेक्ट्रिक किचन, साल में एक बार स्वास्थ्य जांच की बीमा और प्रमोशन की व्यवस्था। जैसे स्कूल में सहायक पद। रसोईया यूनियन की मांगों पर सरकार ने कहा कि सिर्फ खाना नहीं बनाती, बच्चों को पोषण देती है, इन्हें अब सम्मान मिलना चाहिए। एएनएम और जीएनएम हेल्थ वर्कर मेडिकल की नई दिशा में। हेल्थ वर्कर जो कि एनएचएम की तहत कार्यरत है, उन्हें अब अस्थायी प्रक्रिया के तहत लाने का प्रस्ताव रखा गया है। 15,000 से लेकर 20,000 मासिक वेतन। एनएचएम की जगह अस्थायी राज्य स्वास्थ्य सेवा में लाना। प्रमोशन, पीएफ की सुविधा, ग्रामीण शहरी क्षेत्र के हिसाब से पद का सृजन।
सभी के लेकर बहुत ही अच्छी बिहार विधानसभा से ये बातें गूंज रही थी। तो मैंने आपको यहाँ पे सारा जानकारी, सारा इन्फॉर्मेशन बता दिए हैं। फिर भी अगर कोई जानकारी हमसे मिस्टेक हो गए बोलने में, या कोई जानकारी लग रहा है कि आपको गलत बोल दी है, तो आप अपना छोटा भाई समझ के क्षमा कीजिएगा। क्योंकि मेरा मकसद है कि जितने भी राज्य में संविदा पे कार्यरत है, जो भी कर्मी है, उनको लेकर कोई भी अपडेट, कोई भी न्यूज आए, जिसकी जानकारी सबसे पहले आपको इस चैनल के माध्यम से मिल पाए। तो साथियों, ये छोटी सी जानकारी थी, मैंने पूरी जानकारी बताने का प्रयास किए हैं। और भी नई नई अपडेट पाना चाहते हैं तो कृपया करके एक बार चैनल को सब्सक्राइब कर ले। जब भी आपसे रिलेटेड कोई भी जानकारी आएगी तो सबसे पहले मैं आपको इस चैनल के माध्यम से बताने का प्रयास कर रहे हैं। हमारा चैनल का नाम है जॉब जॉन जीतू, जो कि लगातार मुद्दों को उठा रहे हैं, इसलिए आपका एक कदम जरूरी है। वीडियो को शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। नीचे कमेंट में आप किस वर्ग और क्या उम्मीद रखते हैं, एकता में ताकत, और जब तक हर कर्मी को न्याय नहीं